दरअसल अज पंजाब दे विच अणमिथे समय लई हाईवे ब्लॉक कर दिते गए ने। पंजाब च किसानां ने यह हाईवे मुड़ तों ब्लॉक कीते ने, नैशनल हाईवे ब्लॉक कर दिते गए ने। किसान जथेबंदियां ने चार थावां ते पक्के मोर्चे ला दिते ने, फगवाड़ा, संगरूर, मोगा ते गुरदासपुर दे विच। बटाला च रेलवे स्टेशन नेड़े ट्रैक ते भी धरना जारी कर दिता गया। 26 दिन तों झोने की खरीद नहीं हो रही, यह इल्जाम लाए ने सरवण सिंह पंधेर, जो किसान मजदूर जथेबंदी दे आगू ने, किसान मजदूर संघर्ष कमेटी दे आगू ने। नैशनल हाईवे ते अणमिथे समय लई असीं धरना देवांगे, सरवण सिंह पंधेर ने स्पष्ट कर दिता। उन्हें कहा कि खरीद ना होण लई पंजाब ते केंद्र दोवें सरकारां जिम्मेवार ने। जिन्हां थावां ते धरने दिते जा रहे हैं उस दे विच अमृतसर दिल्ली नैशनल हाईवे है, फगवाड़ा दे विच धरना दिता जा रहा है, संगरूर दे बडरुखां दे विच धरना है, संगरूर बठिंडा हाईवे है, मोगा दे डगरू दे विच धरना है, मोगा फिरोजपुर हाईवे है, गुरदासपुर के सठियाली पुल से धरना है, गुरदासपुर टांडा हाईवे है, तो बटाला रेलवे स्टेशन के नेड़े रेलवे लाइन से धरना है। तो जिथे रेल गड्डियां प्रभावित होणगियां, ट्रेना प्रभावित होणगियां, रेल के मुसाफिर जिहड़े ने, यात्री ने, वो परेशान होणगे। उत्थे दूजे पासे जिहड़े मुख हाईवेज ने, जिहड़े मोगा फिरोजपुर हाईवे है, जेकर गल की जाए ਤਾਂ ਇਹ ਹਾਈਵੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਟਾਂਡਾ ਹਾਈਵੇ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੰਗਰੂਰ ਬਠਿੰਡਾ ਹਾਈਵੇ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਿੱਲੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹਾਈਵੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਨ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹੀ ਹਾਈਵੇ ਇੱਕ ਦੋ ਘੰਟੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਬਲੌਕ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਝੋਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਕੇਂਦਰ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੋਵੇਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨੇ, ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਧਰਨਾ ਦੇਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਗਈ। ਤਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਫਗਵਾੜਾ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਨੇ, ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਝੰਡੇ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਧਰਨੇ ਨੇ ਉਹ ਜਾਰੀ ਨੇ, ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ, ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਨੇ। ਦਰਅਸਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ SKM ਦਾ ਧਰਨਾ ਸੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਧਰਨਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕੀ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਰੂਰ ਬਠਿੰਡਾ ਹਾਈਵੇ 'ਤੇ ਧਰਨਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਚਰਨਜੀਵ ਕੌਸ਼ਲ ਲਾਈਵ ਜੁੜੇ ਨੇ ਬਡਰੁੱਖਾਂ ਤੋਂ, ਸੰਗਰੂਰ ਬਠਿੰਡਾ ਹਾਈਵੇ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਧਰਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਚਰਨਜੀਵ, ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਹਾਲਾਤ ਕੀ ਨੇ, ਕਿੰਨੀ ਸੰਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਨੇ, ਕਿੰਨਾ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਮ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕਿੰਨੀ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕ ਇਸ ਹਾਈਵੇ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਰੂਟ ਡਾਈਵਰਟ ਕੀਤੇ ਹੋਣਗੇ। ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੈਰੀਕੇਡਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਸਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੂਰੇ ਹਾਲਾਤ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਮੇਨ ਬਠਿੰਡਾ ਦੀਆਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਬਠਿੰਡਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੇਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਲੱਖਾਂ ਗੱਡੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਟੈਂਟ ਲਗਾ ਲਏ ਨੇ। ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣਾ ਲਗਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ, ਪਰ ਉਹ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਨੈਸ਼ਨਲ ਮਾਰਗ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਰਚਾ ਸੀ ਝੋਨੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖਰੀਦ ਆ ਉਹ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਉਹ 2 ਜਾਂ 4 ਜਾਂ 5 ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਉਹ ਲਗਾ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲਈ ਪੱਕੇ ਜਿਹੜੇ ਟੈਂਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਲਗਾ ਕੇ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਮੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਬਠਿੰਡਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਬਡਰੁੱਖਾਂ ਪੁਲਿਸ ਚੌਂਕੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਡਰੁੱਖਾਂ ਪੁਲਿਸ ਚੌਂਕੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਲਗਾ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਕਿ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਬੈਠ ਗਏ ਨੇ। ਤਾਂ ਮੁੱਖ ਚਾਹੇ ਗੱਲ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਸੜਕ ਦੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਗੱਲ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਸੜਕ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਆਉਣ ਅਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੰਦ ਕਰਨੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਮਾਰਗ ਆ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੱਕਾ ਮੋਰਚਾ ਲਗਾ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਇੱਧਰ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰ ਦਿਖਾਈਏ ਤਾਂ ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨੀ ਝੰਡੇ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਡਟ ਗਏ ਨੇ, ਬੈਠ ਗਏ ਨੇ। ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸਲ ਮੁੱਖ ਮਾਹੌਲ ਕੀ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਈ ਜੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਮੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾਮ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਚਾਅ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਨੂੰ ਜਾਮ ਕਰਨ ਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਲੰਘਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਭਰਾ ਨੇ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ
ऐसी मजबूरी कर दी। सरकार कहती सी कहते 1 तरीक तो सोडिया मंडिया चालू कर, तुम हर एक मंडी का पंजाब हाल देखेगा, बुरा हाल करता। जिहड़ी इह सरकार हैगी सब तो गंदी सरकार है, सेंटर दे नाल रल के इह लोकां दीआं जिहड़ीआं भावनावां दे नाल खेड रही है बहुत ज्यादा। बिल्कुल चरणजीत, किसानां दा जिहड़ा तर्क है जां किसानां दी जिहड़ी दलील है उह ठीक है कि उहनां दी मजबूरी है, पर क्योंकि इस दे नाल लखां लोक प्रभावित भी हो रहे ने। एक बार असीं दूजी तस्वीर दा भी रुख करदे हां। सड़क जिहड़ी है, जिहड़ी सड़क ते हर रोज हजारां लखां वाहन गुजरदे होण ते उह सड़क इक वेले हुण सन्नाटा है, उस सड़क ते बिल्कुल खाली हो गई है उस सड़क। थोड़ी जी उस सड़क दी तस्वीर ते थोड़ा जिहा भी जानना चाहुंदे आ कि जिहड़े इस हाईवे तो इन्हां जिन्हां लोकां ने जाना सी उन्हां नूं कित्थों डाइवर्ट किया गया, ते जिहड़े हुण अगे जाना चाहुंदे ने उन्हां नूं तक भी इह जानकारी पहुँच जावे कि किस राह तो हुण उह जा सकदे ने। तो बिल्कुल तुहानूं इह तस्वीर मैं दिखाउणी चाहूँगा कि किसानां ने जिहड़ा मोर्चा हैगा उस जगह दे उपर लगाया होया जिथे कि किसानां दे वल्लों जो सर्विस लैन भी जी जगह के उपर है नहीं। इतने तुम देख सकते हो कि ड्रेन निकल रही आ, तो इतने किसी किस्म की कोई भी सर्विस लैन जी नहीं हैगी, जिसके कारण इतों जाने वाले लोग जा आने वाले लोग किसी भी तरीके नहीं निकल सकते। तो यह तुम किसानों का राह बंद देख सकते हो कि इस जगह के उपर किसानों के वालों जो रस्ता हैगा वह बंद कर लिया गया। अगर आप गल ट्रैफिक डाइवर्शन की करिए तो किसानों के वालों ट्रैफिक जी है वह डाइवर्ट कर दी गई है, पिछले मस्तौणा साहब तो जिहड़े हैगे ने रस्ते मोड़ दिते गए ने। तां लोकां दे नाल भी गलबात करदे जिन्हां नूं थोड़ी परेशानी हो रही है। मैम की नाम है तुहाडा जी, कित्थों आए हो, कित्थे जा रहे हो? ਅਸੀਂ ਸੰਗਰੂਰ ਹੀ ਜਾਣਾ ਸਰ। ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਰਸਤਾ ਬੰਦ ਆ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਰਸਤਾ ਡਾਵਰਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਸਰ ਨੋ ਕਮੈਂਟਸ ਰਾਈਟ ਨਾਓ। ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਧਰ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ? ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਸੁੰਨੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਦੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲਈ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਆਮ ਜਨਤਾ ਲਈ ਤਾਂ तो बिल्कुल जिहड़े आम लोग कितें ना कितें वड्डे पद्धर दे उपर परेशान हो रहे हैं, क्योंकि ये लोग ने जिहड़े हैगे ने इस वक्त इत्थों वापस जा रहे हैं। पर अगर गल ट्रैफिक पुलिस की करिए ट्रैफिक पुलिस के वालों जो रस्ते ने डाइवर्ट कर दिए गए हैं। चरणजीत, ये भी जानना चाहवांगे हुण जिन्हां ने इन्होंने मंजिल पर पहुँचना सीगा, तुसीं गलबात करन दी भी कोशिश करो, जिहड़े वापस मुड़ रहे हैं कि हुण इन्हां नूं किन्नी दूर तो जाना पैना, काफ़ी खज्जल खुआर होना पैना कि किसी नूं भी राह नहीं दे रहे किसान जिहड़े ने। जिवें हुण ये लड़कियां ने कुड़ियां ने ये कहिंदे ने कि सानूं सुन्ने राहां तो जाना पवेगा, होर जिहड़े इस तरह के राह ने, एक क्योंकि पहला ही बहुत सारिया इस तरह दी वारदातां भी वापरदियां ने, स्नैचिंग हो जाती है पंजाब दे विच थां थां ते जिथे भी तुसीं देखदे हो इस तरह की, तो ये भी मुश्किलां ने ते औखियाई भी हुंदी है इस दे विच। तो बिल्कुल उखियाई होंगी, तुहानूं जानकारी दे दिए कि इत्थों तकरीबन 2 किलोमीटर पिछे तो जिहड़ा हैगा मस्तौणा साहब गुरुद्वारा हैगा, जिथों की डाइवर्शन जिहड़ी आ ਉਹ ਕੀਤੀ ਆ। ਅਗਰ ਬਠਿੰਡਾ ਤੋਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮਸਤੌਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 18 ਫੁੱਟ ਰੋਡ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਡਾਇਵਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਬਠਿੰਡਾ ਸਾਈਡ ਦੇ ਵੱਲ ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਬਡਰੁੱਖਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰੋਡ ਹੈਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ 18 ਫੁੱਟ ਜਿਹੜਾ ਰੋਡ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਚਰਨਜੀਤ, ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੋਗਾ ਦਾ ਰੁਖ ਕਰਾਂਗੇ, ਡਗਰੂ ਦਾ, ਮੋਗਾ ਦੇ ਡਗਰੂ ਜਿੱਥੇ ਮੋਗਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਦੀਪਕ ਸਿੰਘਲਾ ਲਾਈਵ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। दीपक हालात जानने चाहते हैं। देखो किसानों की मंग सब नूं पता है, इस वेले किसान कह रहे हैं कि साडा झोना नहीं विक रहा, सानू अदायगी नहीं हो रही, असी मुश्किल दे विच आ, असी जदों दुख दे विच आ, तां इस करके असी धरना ला रहे हैं। पर लोग की कह रहे हैं, हाईवेज़ ते इस वेले स्थिति की है, बैरीकेडिंग कित्थे कीती आ पुलिस ने, किन्ना कु इह भीड़ भाड़ वाला राह है, मोगा फिरोजपुर किहड़े किहड़े शहर इस दे नाल जुड़े हुए ने। देखो रणवीर, अगर मोगा की गल की जाए तो मोगा दे डगरू विखे जिहड़ा किसानां ने अज वड्डा धरना लाया, पक्के मोर्चे लगा दिए गए हैं, 1 बजे तो लैके अणमिथे समय लई हड़ताल की गई है, और ये जिहड़ा जाम लगाया गया, मंग साफ है कि साडा झोना जिहड़ा मंडियां दे विच रुलदा पिया उन्हों चक्या नहीं जा रहा। और दूजे पासे नमी की भी मात्रा की गल की जा रही है कि नमी की मात्रा जी है 17 तो वध आती है, उहदे विच किसान का की कसूर है? साडी फसल चक्की जाए असीं आपदे घरां नूं जाइए, जिसनों लैके जिहड़े है किसानों ने अज पक्के मोर्चे लगा दिए गए हैं। तस्वीरां तुहानूं मैं दिखा दिंदा, ये डगरू दीआं तस्वीरां ने, क्योंकि डगरू जिहड़ा एक सेंटर पॉइंट है, ये जिहड़ा हाईवे है नैशनल हाईवे 95 है, जिन्हों नंबर 5 भी कहा जाता है, ये लुधियाना तो फिरोजपुर जाता है, और ये डगरू बिल्कुल सेंटर पॉइंट है। अगर किसी ने मोगा तो
तलवंडी भाई जाना है या फिरोजपुर जाना है तो उन्होंने डगरू होकर जाना पेगा, लेकिन डगरू के वड्डी गिनती दे विच किसान बैठे ने। इस करके रूट डाइवर्शन कितने ना कितने प्रशासन वालों की गई है, वह भी रूट डाइवर्शन कितों की गई है वह भी तुम्हें मैं दसागा। हालांकि जोड़े किसान बैठे है वड्डी गिनती दे विच अपनी मंगा लैके, क्योंकि वह अपनी परेशानी जाहिर करते हैं, उन्होंने भी हजे इतने पिछे ज़्यादा लोगों को खराब करने की कोशिश नहीं की, क्योंकि साइड तो एक जगह तो जिहड़ियां गड्डियां नेड़े तेड़े दी कितों आ रही जा रही या बाइक वाले है उन्होंने जान दिता जा रहा जी। लेकिन अगर जे किसी ने वड्डे रूट पर जाना, मान लो कोई लुधियाने तो आ रहा, लुधियाने तो आ रहा या जीतवाल तो आ रहा, जगराओं तो आ रहा, उन्हें अगे तलवंडी भाई में जाना तो तलवंडी भाई जाने लिए बुगीपुरा तो ही रूट डाइवर्शन किया मोगा के बुगीपुरा तो, यानी कि अगर कहा जाए तो इस जगह तो तकरीबन 9-10 किलोमीटर पहले ही रूट डाइवर्ट करके जीरा रोड होकर लोहारा होकर कोटी सका होकर तो वो अगे तलवंडी पहुँचे। और दूजे पासे अगर उस तो बाद बुगीपुरा चौंक तो बाद मान लो मोगा तो किसी ने फिरोजपुर रोड पर आना है, इधर पिंडा आना मेचरी संधुआ जाना या डगरू तो अगले पिंडा आना या तलवंडी जाना या फिरोजपुर जाना, उत्थे जाने रूट जो डाइवर किया ड्रोली को डाइवर्ट किया, ड्रोली के पिंडा होंदे हुए तुम्हें अगे जाना पेगा। और दूजे पासे अगर तुम फिरोजपुर तो मोगा आना, फिरोजपुर तो मोगा आना तो डाइवर्शन जी दी है इतों 5-7 किलोमीटर अगे मेहशरी संधुआ को जी डाइवर्शन दी है, उतों तुम्हें मेहशरी संधुआ तो होकर पिंडा होकर सलीना पिंड होकर मोगे में जाना पेगा, साहब लुधियाना जाना पेगा। बैठे और लोग बिल्कुल मैं बिल्कुल वो भी गल करने की कोशिश करते हैं कि कहते भाई साहब आप कहाँ से आ रहे थे, क्या परेशानी है? फिरोजपुर से आ रहा था तो अभी मेरा ट्रेन है 3 बजे कहाँ जाना था आपने, कहाँ जाना था? दिल्ली जाना था। दिल्ली जाना है, किस पे आए हो? हाँ? गाड़ी पे हो? किस पे हो? गाड़ी पे ही। अच्छा तो रूट डाइवर्शन नहीं मिला पीछे कहीं? रूट नहीं है ना, अभी वो बोल रहे उधर से जाना पड़ेगा, वो बुक करके आया था। कितनी समस्या आ रही है, क्योंकि ये तो पक्का मोर्चा लग गया है, ये तो कह रहे हैं कि जब तक मांगे नहीं पूरी होंगी तब तक बैठे। अगर कुछ बंदे निकल जाएंगे तो फर्क पैंदा, क्योंकि इन्होंने दिल्ली जाना, अगर दिल्ली जाना इन्हां दी ट्रेन मिस होएगी कि लग रहा है कि किसी ना किसी बंदे नूं जिहड़ा जरूरी काम है उन्हें निकल दिता जाए। जरूरी वाले नूं कढ दिता जी पहला, सानू की पता इन्होंने कितने जाना वा सर, इन्होंने ये दसता भी उधर दी चल जाओ, इतने नहीं, इतने एक बजे तो बंद है तो बंद है बस। जरूरी कि लोग है जो जरूरी काम से जा रहे हैं उन्होंने कढ़िया जा रहा है? ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਹਸਪਤਾਲ ਚੱਲਿਆ ਜੀ, ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਆ, ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਦੀਪਕ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਜੇ ਇਹ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਹੁੰਦੇ, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੀ ਟਿਕਟ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਹਾਜ਼ ਮਿਸ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਇਹ ਕੀ ਸੋਚਦੇ? ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਟ੍ਰੇਨ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟਿਕਟ ਹੈ, ਜੇ ਇਹ ਉਸ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖਿਆਈ ਹੁੰਦੀ, ਫਿਰ ਇਹ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਉਸ ਤੇ? ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਾਡੀ ਟਿਕਟ ਬੁੱਕ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਅਗਰ ਟ੍ਰੇਨ ਦੀ ਟਿਕਟ ਬੁੱਕ ਹੁੰਦੀ, ਕੋਈ ਫਲਾਈਟ ਦੀ ਟਿਕਟ ਬੁੱਕ ਹੁੰਦੀ, ਉੱਥੇ ਕੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ, ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਸਾਰਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਤਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਹੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਝੋਨੇ ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਏ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੌਲ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 1 ਤਰੀਕ ਤੋਂ 1 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਬੁੱਕ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਫਲਾਈਟ 'ਤੇ ਜਾਣਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਟ੍ਰੇਨ 'ਤੇ ਜਾਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਖਾਸੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਰਹੀ। ਸਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆ ਰਹੀ, 8 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਅਲਟੀਮੇਟਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਹੋਵੋ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲੰਘ ਰਹੇ ਹੋਈਏ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚਾਹੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੇ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਟਿਕਟ ਚਾਹੇ ਸਾਡੀ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਚਾਹੇ ਜਹਾਜ਼ ਦੀ ਟਿਕਟ ਹੋਵੇ। ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸਰਵਿਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਵਾਲੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ? ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਤੇ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਜੋ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ? ਕੋਈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਦੀਪਕ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਫਿਲਹਾਲ। ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਮਜਬੂਰੀ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਲੰਘਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਸਿਰਫ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਜੇ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਲੰਘਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਇਹੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ।
यह बाकी थावां तो इस तरह दी तस्वीरां ने, किसी की टिकट बुक है, किसी ने ट्रेन ते जाना है, किसी की फ्लाइट है, सारिया नूं जिहड़ियां दिक्कत आ रही ने। पर किसान कह रहे हैं कि असीं भी मजबूर हाँ, साडा भी झोना मंडियां दे विच पिया है। तो इस वेले रुख फगवाड़ा का करांगे। राघव जैन मेरे सहयोगी लाइव जुड़े ने। राघव, मोगा दीआं तस्वीरां असीं दिखाईआं, संगरूर दीआं असीं तस्वीरां दिखाईआं, पर किसान अड़े हुए ने कि असीं किसी नूं भी लंघण नहीं देना। फगवाड़ा दे विच स्थिति की है? फगवाड़ा दे विच जिहड़ां लोकां ने जाना आउणा सी, उहनां नूं की दिक्कत आ रही ने? देखो, फगवाड़ा तो पहुंच ही नहीं पा रहे हैगे, झेड़ू दे कोल ही हालात देख सकते हो की बन चुके हुए है। इत्थों क्योंकि डिवर्शन बनाई गई है, लेकिन उस तो पहला ही लंबिया लाइना लग चुकी हुई है, क्योंकि हजे असीं झेड़ू दे कोल मौजूद हैगे। फगवाड़ा तक तां पहुंच ही नहीं हो रहा, देख सकते हो कि वड्डी वड्डिया गड्डिया जिहड़ी कि आ राह विच फसियां हुई हैं, बसां जिहड़ी आ वह फसियां हुई वै, क्योंकि इत्थे जिहड़ा धरना सीगा वह पहले कई दिनों तो चलता पिया सी, अज छेवां दिन सीगा, ते अज एक बजे तो बाद इन्होंने पूरी तरह हाईवे नूं फिर तो बंद कर दिता, क्योंकि यह मेन हाईवे है, जिन्हें लुधियाना जाना वै, जिन्हें दिल्ली जाना वै, उहदे लिए बहुत औखा हैगा, क्योंकि हुण देख सकते वड्डिया गड्डियां वै वह सारियां फस चुकियां हुई वै, ते डिवर्शन तो पहला ही जिहड़े कि लोग अपने आप नूं फसिया होया महसूस करते पे है, ते ये लाइन जिहड़ी कि लंबी होंदी जा रही है, क्योंकि मैनूं भी इत्थे आए करीब 10 मिनट का समा हो चुका होया, तो मैं लाइन जिहड़ी कि है वड्डी तो वड्डी होंदी होई देखदा पिया मैं, क्योंकि ये लाइन जिहड़ी कि फगवाड़ा जिहड़ा शुगरमिल चौंक है उस तो कई पहला ही लग चुकी हुई है, यानी कि जिथे धरना लगा होया वै उस तो पहला ही कई थां वड्डा एक जाम जिहड़ा कि लग चुका होया, गड्डियां बहुत सारियां लगियां हुई हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग है गड्डियां वाले ने लोग ने उन्हां नाल गलबात करने की कोशिश करते हैं, उन्हें समस्या जिहड़ियां ने आ रही ने उन्हां नूं वह भी दिखाउण दा यतन करिए। बिल्कुल, मैं लोगों के नाल भी गलबात करूंगा, क्योंकि वड्डियां वड्डियां गड्डियां तुसीं देख रहे हो कि इत्थे ज़्यादातर तुहानू वड्डियां गड्डियां नज़र आती होनी दूर तक जिथे तक निगाह जा रही है, तो हालात बड़े इदा हुए पे है कि लोग बड़े परेशान होंदे पे नज़र आते पे, खास करके जिहड़े लोग इस वक्त इत्थे फसे हुए खुद नूं महसूस करते पे, जिहड़े बसां विच बैठे हुए है, हर किसी ने कोई ना कोई जरूरी काम से पहुँचना होना, तो हुण इत्थे वो लोग फसे हुए महसूस कर रहे हैं। असीं गलबात करन दी कोशिश करांगे सिंह साहब नाल। सर, इत्थे धरना लगा है, तुहानू इस बारे पता सीगा? कितों आ कितों रहे भाजी तुसीं? नवे शहर तो आने पे जी? अमृतसर तो आ रहे, जाना कितने है? अगर हम धरना लगा हुआ है, कितनी दिक्कत का सामना करना पै रहा, क्योंकि अगे तक हम लंबा जाम लग चुका हुआ है, डिवर्शन काफी दूर है, पर लगता नहीं कि हम हर एक चीज से धरना लगता पै है, तो आम पब्लिक ज्यादा तंग हो रही है। बिल्कुल, ड्राइवर जिहड़े सीगे उन्हां दा कहना सी कि पब्लिक ज़्यादा तंग हुंदी पई है, बाकियां दा की जा रहा वै, क्योंकि वो अमृतसर तो समान लैके आ रहे हैं, तो अगे उन्होंने पहुँचना, तो उन्होंने पता ही नहीं सीगा कि धरना लगा होया वै, तो होर भी जिहड़े इत्थे लोग फसे हुए ने, असीं उन्हां नाल भी गलबात करांगे कि उन्हां दा इस ते की कहना हैगा, क्योंकि हालात एक वड्डा जाम पहले लग चुका होया वै, धरना काफ़ी अगे हैगा, लेकिन डिवर्शन करके जिहड़े कि जाम पहला ही बहुत एक वड्डा लग चुका होया। सिंह साहब कित्थों आ रहे हो? किसान माड़ा व्यवहार कर रही है किसान बारे, किसान ता करके रोड से उतर रहे, ड्राइवर लैंड से बहुत मुश्किल आ रही है, ये सरकार की बहुत वड्डी नलायकी है। बिल्कुल, देख सकते हो कि कई का यह भी कहना कि सरकार को यह मसला जल्द तो जल्द जो कि हल करना चाहिए, ताकि जो किसान है धरनों से ना बैठन, तो जी तंग परेशानी लोगों को होती पई है वह तो जो कि सामना ना करना पवे, जिथे तक असं जा रहे हैं तो लंबी कतार नज़र आती होगी, क्योंकि यह लाइन काफ़ी वड्डी हैगी, जिथे तक निगाह जाऊगी उत्थे तक हुण एक लंबी लाइन लगेगी। जगह पहुंचने की कोशिश करो, तुसी पहुंचने की कोशिश करो जिथे ज्यादा लोग ने उन्होंने गलबात करने की कोशिश करो। इस वेले असीं एक बार तस्वीर दिखाते रहने जिहड़ियां इस वेले फगवाड़ा तो मेरे सहयोगी राघव जैन दिखा रहे हैं कि कितनियां लंबियां लाइनां ने, देख सकते हो तुसीं वड्डे जिहड़ियां गड्डियां ने वो फस चुकियां ने, ते क्योंकि अगे जिहड़े किसानां दा धरना है तो यह रूट जिहड़ा डाइवर्ट किया होया, पर डाइवर्ट तो भी इस जिहड़ी गड्डियां ने गुजर नहीं पा रही, देख सकते हो तुसीं कि किवें कई घंटे इन्हां नूं इत्थे ही हुण रुकना पएगा।
कि डिवर्शन पुलिस प्रशासन होर भी करनी पेगी क्योंकि कली इस डिवर्शन के नाल तो सरन नहीं वाला है तो गड्डिया इन बड़िया आदि पे मेन हाईवे है जिस ढंग देख सकते हो पंजाब भर दे जाम कर दिते गए ने इस वे